क्या आप जानते हैं घर में मौजूद एक आम सी खुशबू देने वाली चीज आपके फेफड़ों को अंदर से मजबूत भी करती है और सर्दियों की कमजोरी भी दूर करती है। जी हाँ, वो है लौंग। अक्सर लोग लौंग को सिर्फ चाय या खानों में खुशबू के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि लौंग सर्दियों में जिस्म के अंदर एक कुदरती ढाल है। सर्दियों में अक्सर शिकायत होती है खांसी, गला बैठ जाना, सांस फूल जाना, सीने में बोझ, और लोग इसे मामूली समझकर छोड़ देते हैं। लेकिन याद रखें, फेफड़ों को कमजोर होना जिस्म की आधी ताकत को कम कर देता है। यहाँ लौंग आपकी मदद करती है, क्योंकि लौंग में एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी ऑक्सीडेंट और एंटी बैक्टीरियल खसूसियात होती हैं। गले की खराश कम करती है, खांसी को आराम देती है, पुराने बलगमी मसले हल करती है, सीने को खोलती है, सांस लेने में आसानी पैदा करती है। अब बात करते हैं आज के घरेलू टोटके की। रात को सोने से पहले 1 कप गर्म पानी में 1 लौंग डालें, आधी चम्मच शहद शामिल करें, उसे 10 मिनट ढाँप कर रखें, फिर आराम से पी लें। सिर्फ चंद दिन में आप महसूस करेंगे पुरानी खांसी में आराम, सीने की जकड़न कम, गला नरम, सांस हल्की और फेफड़ों पर सर्दी का असर कम। मिजाज के लिहाज से लौंग गर्म होती है, तो जिन लोगों का मैदा पहले से गर्म रहता है वो इसे सिर्फ हफ्ते में 2 बार इस्तेमाल करें। इसका बेहतरीन वक्त है कि आप सोने से पहले इस्तेमाल करें। छोटी सी आदत लेकिन फायदा बहुत बड़ा है। इस सर्दी आप अपने फेफड़ों को अंदर से मजबूत रखें लौंग के साथ।